पहले आप ये बात सुनिए। आपने क्या देखा? यह है क्या? यह है whooping कफ, जो कि इन्फेक्शन डिसीज में आती है। इसके बारे में हम आज आपके लिए बताएंगे। यह होती क्या है, इसके काउज, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट, और इसके साइन एंड सिम्टम्स दिखने वाले हम आपको इस वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे आपके पास। तो आप बने। तो सबसे पहला पॉइंट, whooping कफ है क्या? whooping कफ जिसे काली खांसी भी कहा जाता है, यह है अधिकांश बच्चों में पाई जाने वाली डिसीज होती है जिनकी उम्र 1 साल से 4 वर्ष के बीच में होती है। उनमें यह बैक्टीरिया द्वारा फैलने वाली इन्फेक्शन डिसीज और यह रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का म्यूकस मेम्ब्रेन का इन्फेक्शन होता है। इसीलिए इसमें सांस लेते वक्त कुकर जैसी आवाज आती है, इसीलिए इसे whooping कफ कहा जाता है। और कभी कभी ब्रोडेटेला पैरापर्टोसिस के कारण भी होता है। नाउ टॉकिंग अबाउट ऑफ दिस डिसीज साइन एंड सिम्टम्स, इसके दिखने वाले लक्षण। इस डिसीज के सिम्टम्स 3 स्टेज में होते हैं, 1, 2, 3। अब 1 स्टेज कौन सा होता है? जो 1 से 2 हफ्ते तक रहता है, जो कि बहुत अधिक होता है, जैसे कि खांसी, जुकाम, बुखार, और इस समय लोग इसे सामान्य सर्दी खांसी समझ लेते हैं। तो इसके लक्षण बढ़ जाते हैं तो बच्चों में ज्यादा समस्या बढ़ जाती है। लेकिन यह बीमारी बड़ों में भी देखी जाती है, इसलिए इसके लक्षण सेम नहीं होते हैं। अब हम बात करते हैं इसके स्टेज 2 की, जिसमें खांसी बहुत अधिक बढ़ जाती है। इसमें लगातार कई बार खांसी और उल्टी होना, सांस लेने में कठिनाई और खांसने के बाद धूप कुकर जैसी आवाज आती है। अब हम बात करते हैं इसके स्टेज 3 की, जिसमें खांसी धीरे धीरे कम होने लगती है, लेकिन कई सप्ताह तक रहती है। अब आपने इसके सिम्टम्स समझ लिए होंगे। अब इसकी डायग्नोसिस की बात करते हैं साइन एंड सिम्टम्स समझ लिए होंगे। अब उसकी डायग्नोसिस की बात करते हैं। अगर ये बीमारी है तो हम पता कैसे लगाएंगे? तो उसके लिए सबसे पहला जो डायग्नोसिस होता है वह होता है फिजिकल एग्जामिनेशन, जिसमें पेशेंट की कुकर जैसी आवाज आती है, कुकर जैसे कि हूं, और पीसीआर टेस्ट, ब्लड कल्चर और एक्सरे टेस्ट, ये सब इसी के डायग्नोसिस होते हैं। इससे करवाने के बाद आप पक्का सटीक पता लगा सकते हैं। डायग्नोसिस समझ लिया, डायग्नोसिस के बाद बात आती है। आपने डायग्नोसिस समझ लिया, डायग्नोसिस के बाद बात आती है ट्रीटमेंट की। डायग्नोसिस के बाद पता हो जाता है कि अब ये बीमारी है, तो इसकी ट्रीटमेंट, तो सबसे पहले ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक के तौर पर दी जाती है। छोटे बच्चों के लिए अलग ट्रीटमेंट होता है, जैसे कि एरिथ्रोमाइसिन और एजिथ्रोमाइसिन एवं आस्टलिन, ये तीनों सिरप होते हैं। मैंने आपको बताया था कि बड़ों में ही फैलती है। बड़ों के लिए अलग ट्रीटमेंट, जैसे कि टैबलेट फॉर्म में आता है एजिथ्रोमाइसिन 500 mg टैबलेट, जो 1 से 5 दिनों तक दी जाती है। एरिथ्रोमाइसिन तथा बैक्ट्रम डीएस टैबलेट, जो बैक्ट्रम डीएस की टैबलेट 1 गोली सुबह शाम दी जाएगी। और खांसी के लिए आस्टलिन साल्बुटामॉल 2 mg में दी जाएगी। कोई भी ट्रीटमेंट आप अपने आप से ना करें, ये सभी दवाइयां डॉक्टर के पर्ची के अनुसार दी जाने वाली होती हैं। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।